आज हम आए थे अलरादी केटल फार्म के अंदर। आजकल के हालातों के हिसाब से सिक्योरिटी देख के तो दिल खुश हो गया। केटल फार्म के अंदर भाई जहाँ तुम्हारे भाई की नजर गई जानवर तो एंड थे। शादी ब्याहों के अंदर ही डेकोरेशन देखा था मैंने। जब केटल फार्म के अंदर का डेकोरेशन देखा तो बस शादी ब्याहों के डेकोरेशन को भूल गया। और खूबसूरती की बात करिए यहाँ के जानवरों की तो भाई मैं तो इसको 10 में से 10 दूंगा। जानवरों को तो देख के ऐसा लग रहा था जैसे किसी हाथी को और गोश्त का पहाड़ मेरे सामने खड़ा हुआ हो। पहली गाइस अगर से कुर्बानी देखने में जो मजा आता है ना वो इस पांडे की कुर्बानी देखने में मजा आता है। और यहाँ पे बहुत सारी किस्म के पांडे खड़े हुए थे। चेक तो करो यार, जानवर की प्योरिटी चेक करो। और यहाँ पर एक जानवर जख्मी हो गया था। ये माशाल्लाह से इतना क्यूट जानवर और इस जानवर का सौदा हुआ है। अगर से आपने देखना है इस जानवर कितने में सौदा हुआ, मंडी की क्या अपडेट चल रही है, क्या रेट चल रहे हैं, तो हमारा नीचे लिंक दिया हुआ है, ब्लॉग जाके देख लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक यू केयर।